सत श्री अकाल फ्रेंड्स, अज मैं तुहाडे वास्ते लैके आई हाँ खांसी जुकाम को ठीक करने वाला नुस्खा जिसनों यूज़ करके तुहाडी खांसी जुकाम जिहड़ा एक दिन में ही छूमंतर हो जाएगा। इस वीडियो को शेयर करना ना भूलना। सत श्री अकाल फ्रेंड्स, मैं सरबजीत कौर, तुहाडा सब दा स्वागत है पंजाबी विलेज फूड फैक्ट्री। चलो देर किस गल दी, आओ शुरू करते हैं। खांसी नूं जड़ तो खत्म करने वास्ते सानूं चाहीदी है एक पिपली। पिपली इहनूं आंदे ने, कई इहनूं दाखा भी आंदे ने। ते शहद लवांगे और अदरक लवांगे। हुण इहनूं नुस्खे नूं बनाना किस तरह है, क्योंकि सर्दियां दा मौसम आ गया है ते मौसम चेंज हो रहा है ते इस टाइम विच बच्चों नूं बजुर्गों नूं खास करके बच्चों नूं ते बजुर्गों नूं ज़्यादा खांसी दी या जुकाम दी प्रॉब्लम हुंदी है। उहदे वास्ते बहुत वधिया नुस्खा है ते मैं ये रिक्वेस्ट करांगी तुसीं हर एक घर विच ट्राई जरूर करना ते शेयर वध तो वध करना। अदरक नूं मैं छिल के ते धो लिया। हुण इहनूं कद्दूकस करांगे आपां। छोटा कद्दूकस है जिहदे नाल आपां चाह बनाने ना, उदों अदरक कद्दूकस करके पाने तो उही अदरक उहदे नाल ही करना है। जे किसी कोल ना होए ते ओह कुट लेना। ये जिहड़ा नुस्खा ना बहुत ज़्यादा कामयाब है और एक दिन विच ही फर्क पै जांदा है। 3 टाइम लाओगे ना तो उहदे विच ही फर्क पै जाएगा। ये होना हो गया कद्दूकस। हुण इहनूं मैं चक के अच नचोड़ लांगी। क्योंकि तुसीं भी सुनिया होएगा खांसी जो होंदी ना उदों अदरक बहुत कामयाब रहिंदा है। अदरक का रस कट चुकी है। 2 चम्मच अदरक का रस है, 1 चम्मच जड़ा शहद है। शहद तुसीं अपनी मर्जी ना किहड़ी मर्जी कंपनी का लै सकते हो, या जे पिंडां विच तुहानूं मधुमक्खी का शहद मिल जाए छत्ते वाला, वो तो 7 बजे है सोने ते सुहागे वाली गल हो जानी है। तो बच्चों वास्ते सर्दियों में देना भी चाहिए ते बच्चे वास्ते बहुत वधिया हुंदा, छोटे बच्चे वास्ते खास करके। इहनूं मिक्स कर लांगे। हाले नुस्खा तैयार नहीं होया है। इहदे विच जिहड़ी एक पिपली एक बंदे वास्ते है नुस्खा ते इस नुस्खे नूं आपां हुण बनाना है। पिपली पानी है, पिपली नूं कुटना है। एक पिपली है ते इहनूं मैं कुट लांगी। इहदा पाउडर बना लेना है क्योंकि पिपली जिहड़ी हुंदी है गर्म हुंदी है। सर्दी के टाइम में ना ज़्यादातर खांसी जुकाम नाल ही परेशान रहीदा है। डॉक्टर कोल भज्जी ते दवाइयां ले दियां ते फौरन विच ते दवाई भी नहीं दिंदे है। बच्चे परेशान होते रहते हैं क्योंकि बहुत सारी मदर्स ने मैंने फ़ोन भी कर दिया ने ते मैंने ना बहुत वधिया नुस्खा मिलिया सी ते मैं सोचा मैं चलो अपने व्यूअर नाल शेयर कर दे, क्योंकि सर्दी का टाइम है तो मौसम चेंज हो रहा है तो ज़्यादातर प्रॉब्लम बच्चों को यही आती है। हुण ये पिपली का मैं पाउडर बना चुकी। एक ही पिपली पानी है, ज़्यादा नहीं पानी हैगी। इहनूं आपां हुण इहदे विच मिला देंगे। किसी नूं भी खांसी जुकाम दिक्कत होवे ना, छोटे बच्चे नूं 1 चम्मच दे देना अद्धा अद्धा सवेर शाम। ते जे वड्डे नूं किसी नूं खांसी जुकाम हैगा तो उन्होंने 3 टाइम पिया देना इन्ना चम्मच। 3 टाइम हो जाने ने ते देखोगे तुसीं कि एक ही दिन में जिहड़ा फर्क पै जाएगा खांसी जुकाम का। ये शर्ती इलाज है क्योंकि मैं घर विच भी यही नुस्खा अपना रही हूँ अजकल। ये जिहड़ा नुस्खा है ना बहुत ज़्यादा वधिया है ते महाराज की कृपा ना बड़ी जल्दी काम करता है तो खांसी जुकाम तो छुटकारा दिलवांदा है। क्योंकि जोड़े बच्चे ने बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं उन्होंने खांसी जुकाम होंगे, कई बार ड्राइव कफ हो जाते, कई बार बलगम वाली हो जाती है। तो ये वाला नुस्खा तुम बच्चों को बना के दो तो वड्डियां भी, क्योंकि वड्डियां भी प्रॉब्लम होंगी है तो जिन्होंने भी प्रॉब्लम है घर में ये नुस्खा बना के दो तो वो खांसी जुकाम जल्दी सही हो जाएगा।